नमस्कार साथियों, IMT खरखोदा से जुड़े सभी साथियों के पिछले कई दिनों से लगातार मैसेज और फ़ोन कॉल IMT में बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड आ रहे हैं। वीडियो में आपको बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की स्टेप बाय स्टेप फुल इंफॉर्मेशन दी जाएगी। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। जैसे कि आप सभी को पता है, मारुति प्लांट में प्रोडक्शन स्टार्ट हो चुकी है। IMT में कई फैक्ट्रियां बनकर तैयार हो चुकी हैं और कईयों का काम चल रहा है। जिस किसी साथी को बिल्डिंग बनवानी है, स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करे या ऑफिस विजिट करे। ऑफिस एड्रेस श्री राम ग्रुप, प्लॉट नंबर 701, अपोजिट HSIDC साइट ऑफिस, नियर marutisuzuki गोल चक्कर। बिल्डिंग की बात करें तो बेसमेंट खुदाई से लेके लैंड फिलिंग का काम किया जाएगा। बेसमेंट में आपको वाटर प्रूफिंग, कोटा स्टोन फ्लोरिंग, इलेक्ट्रिसिटी फिटिंग, स्टेयर्स में स्टोन वर्क और स्टील रेलिंग का काम दिया जाएगा। बात करें बेसमेंट के कवर्ड एरिया की, कवर्ड एरिया में आपको डोर्स, विंडो और शटर्स पर पेंट और वाइट वॉश का काम दिया जाएगा। इसके साथ साथ फायर अलार्म, वाटर फिटिंग और वेंटिलेशन का काम भी दिया जाएगा। और बेसमेंट की हाइट आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से दी जाएगी। बेसमेंट के बाद ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ग्राउंड फ्लोर में कोटा स्टोन या सीसी फ्लोरिंग, कवर्ड एरिया में व्हाइट वॉश विद पेंट, इलेक्ट्रिसिटी लाइट फिटिंग, वाटर फिटिंग, कंप्लीट लेबर टॉयलेट, कंप्लीट ऑफिस वर्क विद टॉयलेट और ऑफिस दीवारों पर टाइल्स का काम किया जाएगा। बाकी ऑफिस आपके हिसाब से तैयार किया जाएगा। इसके साथ साथ स्टेयर्स पर ग्रेनाइट और स्टील रेलिंग का काम किया जाएगा। ग्राउंड फ्लोर के बाद फर्स्ट और सेकंड फ्लोर की बात करें तो कवर्ड एरिया में शटर, विंडो और डोर्स पर पेंट और दीवारों पर व्हाइट वॉश करके दिया जाएगा। कोटा स्टोन फ्लोरिंग, इलेक्ट्रिसिटी लाइट फिटिंग, वाटर फिटिंग, कंप्लीट लेबर टॉयलेट। ग्राउंड फ्लोर के बाद फर्स्ट फ्लोर पर कवर्ड एरिया में शटर, विंडो और डोर्स पर पेंट और दीवारों पर पेंट और व्हाइट वॉश करके दिया जाएगा। कोटा स्टोन फ्लोरिंग, इलेक्ट्रिसिटी लाइट फिटिंग, वाटर फिटिंग, कंप्लीट लेबर टॉयलेट और स्टेयर्स पर स्टोन और स्टील रेलिंग का काम करके दिया जाएगा। छत की बात करें तो आपके हिसाब से कोटा फ्लोरिंग, कुब्बा या मड फर्श का किया जाएगा। बिल्डिंग के बाद प्लॉट के 3 साइड ओपन एरिया की बात करें तो प्लॉट की बाउंड्री वॉल कंप्लीट करके दी जाएगी। बिल्डिंग का मेन गेट विद रैंप बनाया जाएगा। गार्ड रूम, सीवरेज और ड्रेनेज का प्रॉपर काम किया जाएगा। ओपन एरिया में कोटा स्टोन या सीसी फ्लोरिंग दी जाएगी। प्लॉट के आउटर एरिया में एपेक्स करके दिया जाएगा। इसके साथ साथ रेन वाटर हार्वेस्टिंग टैंक, अंडरग्राउंड वाटर टैंक भी बना के दिया जाएगा। मटेरियल क्वालिटी की बात करें तो फर्स्ट क्लास ईंट लगाई जाएंगी। रोडी और डस्ट A1 क्वालिटी का यूज किया जाएगा। सीमेंट अकॉर्डिंग टू योर चॉइस रहेगी। वायर और स्विच अकॉर्डिंग टू योर चॉइस होंगे। प्लम्बिंग पाइप अकॉर्डिंग टू योर चॉइस होंगे। दिल्ली कट कोटा स्टोन 1 इंच से 1.5 इंच जो आप बोलेंगे वो लगाया जाएगा। ग्रेनाइट और टाइल भी आपके हिसाब से लगाए जाएंगे। इसके अलावा फायर NOC विद प्रॉपर फायर इक्विपमेंट्स और नक्शा पास से लेकर इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। वीडियो में जो आपको सारी जानकारी दी गई है वो रिटन एग्रीमेंट के हिसाब से होगा। साथियों, बिल्डिंग बनवाने के लिए हमसे संपर्क करें और IMT से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।